ऑनलाइन प्रॉपर्टी डेवलपर प्लेटफॉर्म से आज मैं अपनी बरका होम की साइट जो कि ऑलमोस्ट अब फिनिशिंग के ऊपर है, जहां पे कच्चे का वर्क हो रहा है। इसके बाद साथ सेप्टिक टैंक का काम हो चुका है, सीवरेज का माशाल्लाह काम कंप्लीट हो चुका है और अब नीचे कच्चे हो रहे हैं। प्लस्तर वर्क आप देख सकते हैं, जहाँ पे हमारी जो फिटिंग है वो पॉपुलर की हुई है, पाइप जो है वो पॉपुलर के डाले गए हैं। तमाम काम A+ क्वालिटी में हुआ है। ये 8 मरला का घर, ये 8 मरला का सिंगल स्टोरी कंप्लीट तैयार विद माउंटी, ये हमने 40 लाख के अंदर तैयार किया है। लेकिन इसमें 4 फुट तक हाइट हमने दी है नीचे DPC में। आप भी स्क्रीन पे लगे हुए कॉन्टैक्ट पे कॉन्टैक्ट करें और आज ही अपना ड्रीम होम कंस्ट्रक्ट कराएं माहिर तमीरात की ज़ेर निगरानी।